झारखंड राज्य के एक ऐसे वामपंथी नेता का आज शहादत दिवस मनाया जा रहा है जिसने सामंतवाद, सूदखोरों व पुलिसिया जुल्म के खिलाफ लड़ाई लड़ी। उनका आज 16वीं शहादत दिवस मनाया जा रहा है। वो थे बगोदर विधानसभा के बुलंद आवाज महेंद्र सिंह, जिनकी लोकप्रियता को देखते हुए पुलिस और सत्ता की मिलीभगत से 16 जनवरी को गोलियों से छल्ली कर दिया गया। सन 1994 में बगोदर के दरोगा रघुवंशी, जो आम आवाम के खिलाफ काफी क्रूर व्यवहार था, जिनका संबंध तत्कालीन मुख्यमंत्री के चहेते माना जाता था, जिसके खिलाफ माले ने मोर्चा खोलकर सामाजिक बैठक किया। जिसके बाद दरोगा ने आतंक का रुख अपना लिया। तब महेंद्र सिंह की अगुवाई में जनता ने आर पार की लड़ाई लड़ी, जिसका नतीजा 24 घंटे में ही उस दरोगा का सस्पेंड कर दिया गया। सन 1994 में ही जब उग्रवादियों का जुल्म गोमिया क्षेत्र के जुमरा पहाड़ के तराई इलाके में बढ़ गया था, तब माले पार्टी ने महेंद्र सिंह की अगुवाई में उस लड़ाई को लड़ी, जिस लड़ाई में माले के एक साथी मारा गया। ऐसे कई उदाहरण है भाकपा माले के पूर्व विधायक महेंद्र सिंह की, जिसने हक और हकूक की लड़ाई को लड़ा। और अंतिम में 16 जनवरी को जब सरिया प्रखंड के दुर्ग धवैया में सभा कर रहे थे, उसी दौरान कुछ लोग नकाबपोश हथियारबंद उग्रवादियों ने पूछा कि इनमें से महेंद्र सिंह कौन है। तब अंतिम समय में भी उन्होंने कहा, क्या काम है, मैं हूं महेंद्र सिंह। इतना सुनते ही उग्रवादियों ने उसी वक्त उनको गोलियों से ढेर कर दिया और तब से अब तक उनकी याद में 16 जनवरी को शहादत दिवस के रूप में मनाया जाता है। भाकपा माले नेता विजय सिंह ने इतना ही नहीं कहा, अपितु इन्होंने कहा कि विपक्षियों ने सोचा कि महेंद्र सिंह की हत्या के बाद बगोदर विधानसभा से महेंद्र सिंह की आवाज गुम हो जाएगी, लेकिन अब हमारी पार्टी और मजबूत हो गई है। सरिया प्रखंड सचिव भोला मंडल ने कहा कि इस बार केंद्र सरकार के द्वारा लाई गई किसान विरोधी बिल के खिलाफ 50,000 की संख्या में मानव श्रृंखला बनाई जाएगी, जिसमें किसान, मजदूर, छात्र सभी मानव श्रृंखला बनाकर किसान बिल का विरोध करेंगे। वो चुनाव 90 में जीते, तो 90 में जीतने के बाद विधानसभा में उन्होंने विधानसभा के अंदर जो करप्शन था उसके खिलाफ उन्होंने बगावत किया और जो उपहार स्वरूप विधानसभा में विधायकों को वस्तुएं मिलती थी उसका उन्होंने बाइकआउट किया। आगे उन्होंने 93 में विकास से संबंधित और करप्शन से संबंधित उन्होंने सड़कों पर आंदोलन शुरू किया, जिसमें राजवंशी दारोगा, जो काफ़ी क्रूर और मुख्यमंत्री के उस समय चहेते माना जाता था, उन्होंने काफ़ी बगोदर की जनता पर आतंक मचाया। आतंक के खिलाफ बगोदर की जनता महेंद्र सिंह के नेतृत्व में सामाजिक बाइकआउट किया गया। उस सामाजिक बाइकआउट के बाद उन्होंने और ज़्यादा दमन बढ़ा दिया, जिस पर लोगों ने आर पार की लड़ाई लड़ी और 24 घंटा के अंदर उस थानेदार को बगोदर से हटाना पड़ा। 94 में जब एमसीसी का काफ़ी आतंक गोमिया क्षेत्र में जुमरा पहाड़ के तराई इलाकों में बढ़ गया था, तो वहाँ एमसीसी के खिलाफ हम लोगों ने जन जागरण अभियान चलाया, जिसका परिणाम था कि जुमरा पहाड़ में इनकाउंटर हुआ और वहाँ हमारे एक साथी मारे गए। आगे हम लोगों ने महेंद्र सिंह के नेतृत्व में 95 में जब लंबे समय तक पंचायती व्यवस्था ध्वस्त हो चुका था और गांव में लोगों के बीच काफ़ी समस्याएं थी, तो कुछ सुनने वाला नहीं था, तो उन्होंने लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए, पंचायती व्यवस्था को मजबूत करने के लिए ग्राम प्रधान का चुनाव करवाया गया। सबसे पहले
से पहले आज तू बोला